एक हरे भरे जंगल में एक नन्हा सा पेड़ रहता था। वह बहुत छोटा था, इसलिए उदास रहता था। वह सोचता, मैं इतना छोटा हूँ, मेरे पास न तो फल हैं न फूल, मैं किसी काम का नहीं। उसी जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। वह रोज उस नन्हे पेड़ पर आकर बैठती और मीठा गाना गाती। एक दिन पेड़ ने चिड़िया से कहा, तुम रोज मेरे पास क्यों आती हो? मैं तो कुछ भी नहीं दे सकता। चिड़िया मुस्कुराई और बोली, तुम मुझे आराम करने की जगह देते हो, तुम्हारी छाया मुझे खुशी देती है, यही बहुत है। कुछ दिनों बाद तेज बारिश हुई, जंगल में बाढ़ आ गई, कई छोटे पौधे बह गए, लेकिन नन्हा पेड़ मजबूती से खड़ा रहा। चिड़िया उसी पेड़ पर सुरक्षित बैठी रही। समय बीतता गया, नन्हा पेड़ बड़ा हो गया, उस पर हरे पत्ते, सुंदर फूल और मीठे फल आने लगे। अब बहुत से जानवर उसकी छाया में आराम करते थे। पेड़ समझ गया कि हर छोटा काम भी बहुत कीमती होता है।